हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड टेक। मिला यहाँ आपके KDM 99 स्वैग। गाना सुनो स्वैग में, बहुत प्यारा प्रोडक्ट है अपना। तो चलिए गाइस, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। टाटा केबल, स्पीकर की क्वालिटी बहुत प्यारी है, इसकी वेट भी बहुत कम है। देखो साइनिंग कितनी अच्छी आ रही है इसमें। तो गाइस, इसका बैटरी पिकअप 5 घंटे है और ट्रैवलिंग के लिए बहुत बढ़िया रहेगा आपका। इसमें इसके साथ एक नाड़ा मिलता है ये, और इसे हम ओपन करके दिखाते हैं, आपको ऑन करके दिखाते हैं और साउंड चेक करेंगे। गाइस, इसमें लाइटें जलती है। Bluetooth device is ready to connect. इसकी साउंड चेक करते हैं अभी। गोरी चट्टी को मैं बेंटली जकारी पराठा खा के देख ले, और उसकी बैक में भी लाइट आती है। पे नाम बोले तेरा कितना कर दिया बहुत बढ़िया ला के दे। तो गाइस, इसके बेस वगैरह तो बहुत प्यारे हैं और 399 में बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, बहुत बढ़िया। KDM ने मिनी साइज वाला स्पीकर निकाला है, बहुत बढ़िया है ये। देखो गाइस, दिख ही रहा होगा आपको। गाइस, इसमें आपको मिलती है 400 mAh की बैटरी और इसकी रेंज जो रहेगी 10 मीटर रहेगी। अपने घर में कहीं भी रख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपकी कनेक्टिविटी भागेगी। 10 मीटर काफ़ी अच्छी रेंज होती है। तो गाइस, मिलते हैं किसी अच्छे प्रोडक्ट के साथ। तब तक के लिए गाना सुनो स्वैग में, KDM का बहुत प्यारा स्पीकर। गाइस, आपको वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें। कमेंट में बताएं कौन सा प्रोडक्ट आपके लिए अनबॉक्सिंग करें।